Bismillahir Rahmanir Rahim. Today's talk is on a very important and a difficult subject, that is malignant melanoma. And since it's a very huge topic, I have split my talk into two parts. First part today, and the second part I will take on Friday. अच्छा बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि मेलानोमा हमारी ना एशिया की प्रॉब्लम नहीं, दैट्स वाई इसको आप इग्नोर भी कर देंगे, इसको छोड़ भी देंगे तो कोई बड़ा मसला नहीं होगा। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये आप लोगों का गलत ख्याल। मेलिग्नेंट मेलानोमा अगरचे एशियंस में या डार्क कम्प्लेक्शन लोगों में इतना कॉमन नहीं है, लेकिन स्टिल it is not that uncommon. You come across this tumor not very frequently, but not very infrequently too. So aapko na, you must have a good knowledge about how to diagnose and tackle a case if it presents to you. Further, शायद आप लोगों में से कुछ लोग अपने फ्यूचर शायद किसी यूरोपियन कंट्री में बनाए, तो सर्विंग इन अ यूरोपियन कंट्री एंड नॉट नोइंग अबाउट मेलानोमा, आई थिंक दिस इज क्रिमिनल। क्योंकि वहां पे तो जो मुझे इत्तेफाक हुआ ओपीडीज करने का, वहां पे तो मेरे ख्याल 70-80% ऑफ द ओपीडीज कंप्राइजेस ऑफ melanoma or fear of melanoma. So this is another fear that people doubt that they're, because they are already having so many of nevi and freckles that they keep on doubting that these lesions are getting melanoma. So now let's proceed to the talk. Malignant melanoma is a malignant tumor arising from epidermal melanocyte. This is a very benign looking picture of epidermal melanocyte. So this picture is not that benign in case of a malignant melanoma. So certain facts, these facts are not at all important to remember. That is, from 1950 to mid 1990s, there was a steady rise in incidence of malignant melanoma of skin in Australia, New Zealand, North America, and Europe. The global incidence of invasive melanoma is about 160,000 new cases per year, with 48,000 deaths. 48,000 deaths due to a single disease is not less. The higher incidence rates are recorded in Australia and New Zealand, which is 60 cases per 100,000. The reason you must all know that this is, they have a white skin and they are living in an area which was not destined for them by God. So they are the settlers in an area where the original population is dark colored. In USA, the SWER program reported a tripling of melanoma incidence in male 45 to 64 years over the 30 years period. So these are a few facts that are relatively important. Diagnosis done at any age except very early in life, that is, there is a 0.6% incidence in less than 20 years, among 0.6% among all the melanomas, with a median age at diagnosis around 60. So basically, it's a disease of old age. And it is attributed to increase in recreational sun exposure. So those who are in habit of spending outdoors, they are more liable to develop malignant melanoma. Increased incidence in young lady, and increase in more than 60 years, mainly in male. Etiology. Ultraviolet radiation is no doubt the most important etiological factor in malignant melanoma. Intense burning sun exposure of non-acclimatized white skin is a major risk factor of cutaneous malignant melanoma. The sun exposure related risk appeared to be greater for intense intermittent exposure rather than continual occupational sun exposure. So
So it is said that those in individuals who are in habit of having their holidays under the sun, those white people who come to the tropical climate, to the tropical weather for their holidays and going for beaches like Malaysia, like Bangkok, like Indonesia, so they are more liable to suffer from malignant melanoma rather than those individuals who spend their time outdoor as a result of their day-to-day routine. Superficial spreading melanoma is more commonly associated with sporadic and intense sun exposure, while lentigo maligna melanoma is associated with chronic lifelong exposure. So there are certain differences in a type of melanoma in accordance to the type of sun exposure. Outdoor hobbies like sailing and swimming are risk for melanoma. Then this is the cause of malignant melanoma in New Zealand and Australia. Study of age at migration from Europe to sunnier climates such as Israel or Australia indicate that exposure to intense ultraviolet at younger age may be particularly important. Then there is also a very common use of artificial sunbeds and sun lamps for tanning, which is a part of etiology of melanoma. The contraceptives have no particular association with melanoma. Socioeconomic factor. It is more prevalent in higher socioeconomic status. As you can all understand that holidays and to exotic locations is not in reach of everyone, even in the West. Genetic susceptibility to melanoma. Around 1.3% of melanoma patients in Europe and 15.8% in Australia have a positive family history. Risk factor is twofold in type 1 versus type 4 skin. Ours is type 4 skin. In large congenital melanocytic nevus, which is greater than 20 centimeter, risk increases to 5 to 15%. So in congenital melanocytic nevi, in bathing trunk nevus, the risk is high. In atypical nevi, the risk is 1 in 30,000. Presence of 100 to 120 common nevi increases the risk of malignant transformation by sevenfold. That means those individuals who have a congenital melanocytic nevi syndromes, they have a fourfold increase in chances of getting melanoma. Then there are certain genes which are associated with melanoma, and now these genes, identification of these genes is very important in treating the melanoma. The major melanoma susceptible gene is CDKN2A, which is located in chromosome 9. Mutation in this gene is found in 10 to 30% of malignant melanoma. Very high incidence of mutation. So CKN2A gene, CDKN2A gene is most important. Then another important gene is this BRAF gene. And BRAF gene mutation is also very common in melanoma, and we have now the treatment for the melanomas in which this mutation is there. Another important gene is NRAS gene, N-R-A-S, NRAS. Clinico-pathological variants of primary malignant melanoma. The first classification system was proposed by McGovern et al. In 1973 into the four main types. And this still holds true. A nodular melanoma, superficial spreading melanoma, lentigo maligna melanoma, and acral-lentiginous melanoma. My talk today will be focusing on these four major types of melanomas. At one end of the spectrum, there is a melanoma with a long horizontal spread. Horizontal spread means spread into the epidermis and not going into the dermis. If
a melanoma is restricted only to the epidermis, it is called as melanoma in situ. And it is in TNM classification T0. So the long horizontal phase is seen in lentigo maligna melanoma and acral lentiginous melanoma. So just remember that both the melanomas in which the word of lentigo is used, they have a long horizontal phase. And on the other hand of the spectrum is nodular melanoma. The nodular melanoma has virtually no horizontal phase and turns immediately into vertical progression. Vertical progression means melanoma entering into the dermis. So the nodular melanoma, it no doubt melanoma originates from the melanocytes which are present in the at the dermoepidermal junction. But from these melanocytes, the tumor immediately enters into the dermis and does not have any horizontal growth phase. This is about nodular melanoma. So in between the two spectrum, superficial spreading melanoma represents an intermediate. Sir, dobara batayega. Achha, maine ye bataya hai ki abhi aage bhi samjhaunga ki ek horizontal growth phase. Horizontal growth phase ka matlab ye hota hai ki melanoma sirf epidermis mein phail raha hai. Jab tak melanoma epidermis mein rahega, wo uski jo deadliness hai ya uski jo खराबी है वो इतनी ज्यादा नहीं होती. और इस मेलानोमा को हम TNM क्लासिफिकेशन में T0 स्टेज पे क्लासिफाई करते हैं और विद एन एक्सीलेंट प्रोग्नोसिस ऑफ मोर देन 90% 5-year सर्वाइवल. जैसे जैसे मेलानोमा डर्मिस, अल्टीमेटली मेलानोमा ने डर्मिस के अंदर आना ही आना, चाहे लेंटाइगो मेलिग्ना हो या एक्रल लेंटिग्ना. जब डर्मिस में मेलानोमा एंटर होता है तो उसको हम वर्टिकल ग्रोथ फेज. तो इन चार मेलानोमा में जो दो मेलानोमा है जिनमें लेंटाइगो का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, एक्रल लेंटिजिनस मेलानोमा और लेंटाइगो मेलिग्ना मेलानोमा, इन दोनों की एक लॉन्ग हॉरिजॉन्टल ग्रोथ फेज, यानी कि वो काफी अरसे तक एपिडर्मस में रहते हैं और उसके बाद डर्मिस में आते हैं. जबकि दूसरे एंड ऑफ स्पेक्ट्रम पे नोड्रल मेलानोमा है जो ग्रो तो मेलानोसाइट से ही करता है और मेलानोसाइट एट द बेजल लेयर ही है, लेकिन वो मेलानोसाइट या मेलिग्नेंट मेलानोसाइट जो होते हैं वो इमिजिएटली अपनी वर्टिकल ग्रोथ फेज शुरू कर देते हैं, वो डर्मिस में पहुंच जाते हैं. तो नोडुलर मेलानोमा की वर्चुअली कोई हॉरिजॉन्टल ग्रोथ फेज नहीं होती, वो स्टार्ट ही वर्टिकल ग्रोथ फेज या इंट्रा डर्मल ग्रोथ फेज से होता है. जबकि इन दोनों मेलानोमा के दरमियान सुपरफिशियल स्प्रेडिंग मेलानोमा की हॉरिजॉन्टल ग्रोथ फेज भी है और वर्टिकल ग्रोथ फेज, लेकिन उसकी जो हॉरिजॉन्टल ग्रोथ फेज है वो लेंटाइगो मेलिग्ना मेलानोमा के मुकाबले में छोटी है. वो जल्दी हॉरिजॉन्टल ग्रोथ फेज से वर्टिकल ग्रोथ फेज में एंटर हो जाता है. इसका मतलब एक और ये हुआ कि सुपरफिशियल स्प्रेडिंग मेलानोमा इज मोर डेंजरस एज कंपेयर टू लेंटाइगो मेलिग्ना मेलानोमा एज फार एज द क्लिनिकल आउटकम्स एंड प्रोग्नोसिस इज कंसर्न. अब ठीक है. Yes, अब ठीक है या अभी भी कोई समझ नहीं है बात? अब अगर मजीद समझ नहीं आई तो वेट करें. Yes, sir, हाँ, एस्ट्रोलॉजी अभी आएगी. एपिडेमियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, दिस इज अ ड्यूअल हाइपोथेसिस. पीपल विद हाई नीवस काउंट, माइल्ड सन एक्सपोजर कैन इनिशिएट, कैन डेवलप मेलानोमा अर्लियर. पीपल विद लो प्रोपेंसिटी टू डेवलप नीवाए, a lot of sun exposure is necessary to cause a melanoma. So, agar to nevus count body mein originally zyada hai, to mild sun exposure bhi melanoma kar sakta hai. Lekin hamari tarah agar nevae kam hai, to bahut zyada sun exposure chahiye kisi nevus ko wo malignant melanoma mein convert ho. What are the features of aggressiveness? Although it's a little premature to discuss these features here, but still, you should know one of the important features of aggressiveness is bursal thickness. Bursal thickness hoti hai stratum granulosum se ya ulcer ki base se deepest portion of melanoma ki samajh lein height ya length se jo bhi kahe. Aur sara hamara TNM classification. Dermis.
Very nice. और सारी हमारी जो TNM क्लासिफिकेशन है वो बर्थ फ्लो थिकनेस पे ही बेस करती है, और सारा हमारा स्टेजिंग और प्रोग्नोसिस बर्थ फ्लो थिकनेस पे ही बेस करती है। Then information from ये बेस्ट दोबारा बताइए। सबर एवरीथिंग इज कमिंग, इट इज जस्ट स्लाइड, मैंने आपको कहा इट्स लिटिल प्री मेच्योर टू डिस्कस दिस स्लाइड, बट ये यहाँ पे अप्रोप्रिएट है, रुक में भी डिस्कस ऐसी हुई हुई है, तो आप जरा चले मुझे बर्थ फ्लो थिकनेस समझाने। देन अदर फीचर्स ऑफ एग्रेसिवनेस इज दैट इफ अ पेशेंट इन्फॉर्म्स अ डॉक्टर दैट हिज मेल और हर मेलानोमा हैज डेवलप्ड और इवॉल्व वेरी क्विकली, दिस इज ऑल्सो अ फीचर ऑफ एग्रेसिवनेस। अगर थोड़ा टाइम हुआ मेलानोमा को डेवलप होने में, देन nodules developing on trunk in elderly male with few melanocytic nevi and freckles. इस किस्म के nodules जो trunk पे develop होंगे, जो बाद में malignant melanoma बनेंगे, वो usually aggressive tumor होते हैं. Then certain biological features of aggressiveness. High mitotic rate. High mitotic rate का सवाल नहीं पूछना क्योंकि मैंने समझाना है क्या होता है high mitotic rate. High expression of proliferating markers. ये भी मैं बताऊंगा. प्रोलिफरेटिंग मार्कर्स जो होते हैं ना, ये इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री के मार्कर होते हैं, काई 67 मार्कर होता है इसका, और भी प्रोलिफरेटिंग मार्कर होते हैं। हाई फ्रीक्वेंसी ऑफ NRAS म्यूटेशन। तो ये अगर आपसे कोई पूछे व्हाट आर द फीचर्स ऑफ एग्रेसिवनेस, नंबर वन बर्थ फ्लो थिकनेस, नंबर टू रैपिड एवोल्यूशन ऑफ अ मेलानोमा, नंबर तीन नोड्यूल डेवलपिंग इन एन एल्डरली मेल विद नॉर्मल और फ्यू मेलानोसाइटिक नीवाए, देन high mitotic rate, high expression of proliferative marker and NRAS mutation. Then analytic, clinically, there are two simple systems devised to aid clinical diagnosis of melanoma by naked eye inspection. But this system is mainly based on superficial spreading melanoma, lekin kyunki सुपरफिशियल स्प्रेडिंग मेलानोमा सबसे कॉमन मेलानोमा है, इसलिए ये सिस्टम अप्लाई होता है मोस्ट ऑफ द मेलिग्नेंट मेलानोमास पर। और वो क्या है, ए बी सी डी, यू ऑल नो अबाउट दिस। ए मींस एसिमेट्री, मतलब जो लीजन है उसकी उसकी शक्ल ही एबनॉर्मल सी एसिमेट्रिकल है, इट हैज एन इरेगुलर बॉर्डर, इट हैज एन इरेगुलर कलर एंड डायमीटर ओवर 6 मिलीमीटर। एक और क्लिनिकल सिस्टम है जिसको कहते हैं ग्लासगो 7 पॉइंट चेकलिस्ट। इसके 3 मेजर और 4 माइनर फीचर्स। मेजर फीचर इज अ चेंज इन साइज ऑफ अ नीवस, चेंज इन शेप एंड चेंज इन कलर। ये एबीसी में भी आए हैं। और इसके अलावा जो माइनर फीचर्स हैं, डायमीटर मोर देन 5 mm, इन्फ्लेमेशन, ऊजिंग और ब्लीडिंग, माइल्ड इचिंग और ऑल्टर्ड सेंसेशन। कई दफा ये वाले फीचर्स भी हम नोट करते हैं, ऊजिंग एंड ब्लीडिंग, माइल्ड इचिंग। सो इट इज सजेस्टेड दैट एनी लीजन विद 1 मेजर फीचर इन एन एडल्ट मे बी कंसिडर्ड फॉर रिमूवल, एंड दैट द प्रेजेंस ऑफ एडिशनल माइनर फीचर शुड ऐड टू द क्लिनिकल सस्पिशन। मतलब एक इनमें से फीचर भी काफी है पेशेंट को ये एडवाइस करने के लिए कि ही और शी शुड गो फॉर एक्सपी। लेकिन अगर इसमें कोई माइनर फीचर भी ऐड हो गया तो फिर चांसेस ऑफ गेटिंग मैलिग्नेंट, आपकी आवाज चली जाती है। मेरा तो सिस्टम आज बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। यस सर, आप सर आज बिल्कुल भी सही नहीं चल रहा आपका। मेरा सिस्टम सही नहीं चल रहा, इसमें चली जाती है। अच्छा, यस इट सीम्स लाइक इंटरनेट प्रॉब्लम बड़ा सानिया हो गया क्योंकि यहां पे बिल्कुल ठीक आ रहा है, पर आपकी आवाज बीच में हो जा रही है। ग्लासगो 7 पॉइंट चेकलिस्ट में देयर आर 3 मेजर एंड 4 माइनर फीचर्स, चेंज इन साइज, चेंज इन शेप, चेंज इन कलर, ये मेजर फीचर्स हैं। डायमीटर मोर देन 5 मिलीमीटर, इन्फ्लेमेशन,
oozing, itching, ये सारे के सारे माइनर फीचर्स। अब ग्लास्को 7 पॉइंट चेकलिस्ट एबीसी से इसलिए डिफरेंट है कि हम एबीसी के अंदर एक वक्त में चार चीजें देख रहे हो, एसिमेट्री भी देखते हैं, इरेगुलर बॉर्डर भी देखते हैं, इरेगुलर कलर भी देखते हैं और डायमीटर भी देखते हैं। जबकि ग्लास्को 7 पॉइंट चेकलिस्ट ये कहता है कि अगर कोई चेंज इन कलर है या चेंज इन शेप है या चेंज इन साइज है तो वो एक फीचर भी मेलिग्नेंट मेलानोमा को डायग्नोस करने के लिए काफी है। तो अगर आपका कोई एक फीचर भी, मतलब एक नीवस के अंदर चेंज इन कलर हो रहा है लेकिन उसका बॉर्डर इरेगुलर नहीं है, या उसका बॉर्डर इरेगुलर हो रहा है और उसमें कलर वेरिएशन नहीं है, ग्लास्को 7 पॉइंट चेकलिस्ट ये कहता है कि इस कंडीशन में भी उस लिजन को बायोप्सी होना चाहिए। जबकि एबीसीडी क्राइटेरिया ये कहता है कि चारों फीचर्स मौजूद होंगे तो हम उसको मेलिग्नेंट मेलानोमा कहेंगे। तो दूसरी तरह से आप ये कह सकते हैं कि ग्लास्को 7 पॉइंट चेकलिस्ट का सर, तो आपकी आवाज बहुत ड्रॉप हो रही है। मेरे बस में नहीं है ये, अब क्या करूं, मुझे समझाओ क्या किया जाए। मैं इसको ब्रेक करके दोबारा आऊं, क्या करूं, क्योंकि मेरा सर आपने सर अपना रीस्टार्ट कर लें एक दफा नेट सर, एक ऑप्शन ये हो सकता है डाल लें सर, आप रीस्टार्ट कर लें एक दफा सर। सर एक दफा रीस्टार्ट कर लें सर, फिर हो जाएगा बेहतर। सर ने ऑफ कर लिया, सर चले गए हैं। अच्छा जी बताइए, आवाज के बारे में बताएं। सर अभी शुरू करें फिर पता चलता है आगे। अच्छा मैंने जो आप लोगों को ग्लास्को 7 पॉइंट चेकलिस्ट और एबीसी की वो जो बताई है डिफरेंस, वो आप लोगों ने सुनी है, दोबारा रिपीट करो। नहीं सर सुन ली वो। जी सर सुन ली वो। दिस इज एन अगली डकलिंग साइन। अगली डकलिंग साइन का मतलब ये है कि नीवस विच डज नॉट फिट इनटू एनी पैटर्न ऑफ नीवा इन एन इंडिविजुअल डिजर्व अटेंशन even though it may not appear highly suspicious in separate analytical study। मतलब एक normally एक जो एक patient जिसको बहुत सारे नीवा हैं उसमें अगर एक दो नीवा है abnormally looking हैं तो that is an ugly duckling sign। अगरचे वो individually देख के शायद इतने खराब ना लगे, ठीक है, अगर even उनके ऊपर ABC नहीं भी लग रही लेकिन अगर वो बाकी नीवाए से कुछ different तो उनको आपने suspicious समझ के उनकी बायोप्सी करके। Then there are few dynamic studies. Sir, difference in? Difference in? Color, shape and size, all these things. अगली डकलिंग साइन की बात कर रहे हैं। अगली डकलिंग साइन की बात कर रहे हैं। देखो मैं अगली डकलिंग साइन सिर्फ एक लेमैन साइन है, इट्स अ लेमैन साइन। लेमैन साइन का मतलब यह है कि इसमें कोई टेक्निकलिटी इन्वॉल्व नहीं है। जनरली आप एक बैक देख रहे हैं एक पेशेंट की, उस बैक पे से 30 नीवाए हैं, उनमें से दो नीवाए नॉर्मल नीवाए से हटके नजर आ रहे,
बेशक अगर आप उन दोनों निवाय को क्लोजली ऑब्जर्व करें तो ना वो एसिमेट्रिकल हैं, ना उनका बॉर्डर बहुत इरेगुलर है, ना उसमें कलर वेरिएशन है, लेकिन वो बाकी निवाय से हट के नजर आ रहे हैं। तो दैट इज एन अगली डकलिंग साइन, और इट मींस कि वो निवाय आपको बायोप्सी करने चाहिए। डायनेमिक एनालिसिस, डायनेमिक असेसमेंट आइदर ऑफ चेंज इन साइज कलर और शेप ऑफ प्री एग्जिस्टिंग पिगमेंटिक लिजन और एनी न्यू ग्रोइंग स्किन लिजन इज इंपॉर्टेंट। दिस हैज टू लीड टू अनदर इनिशियल दैट इज ई। अच्छा, ये डायनेमिक एनालिसिस उन जगहों पे किया जा सकता है जहां पे मेलिग्नेंट मेलानोमा कॉमन है और जहां पे मेलिग्नेंट मेलानोमा के क्लिनिक्स अलग से चलते हैं, जहां पे सस्पिशियस लीजन्स को फॉलो किया जाता है बाय सीरियल पिक्चर्स एंड बाय सीरियल क्लिनिकल एग्जामिनेशन। तो ऐसी जगहों पे एक लीजन की एवोल्यूशन आप ए बी सी डी में कर, ए बी सी डी के आखिर में ई डाल के कर सकते हैं, ए बी सी डी ई, मतलब वो लीजन 6 महीने पहले कैसा था, वो लीजन 3 महीने पहले कैसा था और वो लीजन 1 महीने पहले कैसा था। तो ये एक डायनेमिक एनालिसिस हो सकता है। अगर तो ए बी सी डी सब कुछ ठीक है लेकिन एवोल्यूशन में वो लीजन चेंज होता हुआ नजर आ रहा है तो दैट मीन्स वो भी एक सस्पिशियस मैलिग्नेंट लीजन हो सकता है। डर्मोस्कोपी एक ऐसा टूल है कि जो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अभी भी कॉमनली यूज नहीं करते, जबकि किसकी वजह सिर्फ ये है कि शायद हम अभी भी ये निवाय को इतनी अहमियत नहीं देते, हम नहीं समझते कि हमें 1 लाख की इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है जस्ट फॉर डायग्नोसिस ऑफ मेलिग्नेंट मेलानोमा। लेकिन डर्मोस्कोपी के बगैर वेस्ट में डर्मेटोलॉजी की क्लिनिक करना एक मेरे ख्याल ऐसा ही है कि जैसे पल्मोनोलॉजिस्ट स्टेथोस्कोप के बगैर एग्जामिनेशन करना शुरू कर। तो वक्त के साथ डर्मोस्कोपी को समझना बहुत जरूरी होगा। इट इज पर्टिकुलरली यूजफुल इन असेसमेंट ऑफ ए मेलानोटिक एंड हाइपोमेलानोटिक लीजन इवन दो इट्स sensitivity is less for pigmented is less than for pigmented lesions. Hypomelanotic lesions ke liye itna sensitive tool nahi hai, lekin pigmented lesions ke liye it's a good tool. Normal pattern in benign melanocytic nevi are important to identify before commenting upon abnormal finding. Ab agli slide mein main aapko chand normal patterns dikhaunga jo maine picture rukh se li, aur ये बात जहन में रख लें सारे के सारे कि जब हम बिनाइन और मेलिग्नेंट को डिफ्रेंशिएट करते हैं क्लिनिकली हिस्टोलॉजिकली या इवन डर्मोस्कोपिकली तो हम एक यूनिफॉर्म आर्किटेक्चर या यूनिफॉर्म आर्किटेक्चर से एक एबनॉर्मल या इनरेगुलर आर्किटेक्चर की तरफ चले जाते। तो ये एक टिपिकल फीचर होता है कि ये लीजन मेलिग्नेंट है और ये बिनाइन है। मैंने कहा कि जब हम किसी भी बिनाइन से ट्यूमर से हम मेलिग्नेंट की तरफ जाते हैं, चाहे वो किसी ओरिजिन का भी ट्यूमर हो, तो नॉर्मल पैटर्न से एबनॉर्मल पैटर्न की तरफ चले जाते हैं हम, चाहे वो एबनॉर्मल पैटर्न क्लिनिकल हो, चाहे वो एबनॉर्मल पैटर्न हिस्टोलॉजिकल हो, चाहे वो एबनॉर्मल पैटर्न डर्मोस्कोपिकली हो। अब यहाँ पे ना जो डिफरेंट पैटर्न्स यहाँ पे स्लाइड में नजर आ रहे हैं, ये रुख की तस्वीर है। यहाँ पे आप देखें ये 2-3 तरह के पैटर्न्स हैं बिनाइन निवाय के। एक तो रेटिकुलेट पैटर्न, एक होमोजेनस पैटर्न, एक ग्लोबुलर पैटर्न और कुछ जगह पे ये स्टार बस पैटर्न। लेकिन अगर तो ये रेटिकुलेट पैटर्न है तो ये डिफ्यूज रेटिकुलर है, ये पेरिफेरल रेटिकुलर है, इसमें एक यूनिफॉर्मिटी है। इस पैटर्न के अंदर
एक यूनिफॉर्मिटी है कि ये जो रेटिकुलर पैटर्न है ये पेरिफेरी में है और सेंटर में होमोजेनस पैटर्न है, या ये जो लीजन्स हैं ये सिर्फ होमोजेनस है, इसमें और कुछ नहीं है, और वो होमोजेनिसिटी भी एक तरह की यूनिफॉर्म होमोजेनिसिटी है। फिर यहाँ पे ग्लोब्यूल्स है, मतलब पेरिफेरल ग्लोब्यूल है, सेंटर में रेटिकुलर पैटर्न है, ये एक स्टार बस्ट पैटर्न है कि जैसे कि बर्स्ट हो रहा है कोई स्टार। यहाँ पे ग्लोब्यूल और रेटिकुलर पैटर्न कंबाइन है, जिसमें रेटिकुलर इसमें ग्लोब्यूल्स बाहर थे, इसमें ग्लोब्यूल्स अंदर हैं और रेटिकुलर पैटर्न बाहर है, जिसमें सिर्फ ग्लोब्यूलर पैटर्न, इसमें हाफ हाफ ऊपर रेटिकुलर नीचे ग्लोब्यूलर। लेकिन इन तमाम पैटर्न्स को जरा पीछे हट के अगर आप देखें तो जो चीज एक स्ट्राइकिंग नजर आएगी ना इस इन तमाम पैटर्न्स में, वो इन पैटर्न्स की सिमेट्री है। चाहे रेटिकुलर पैटर्न है, चाहे होमोजेनस पैटर्न है, चाहे ग्लोबुलर पैटर्न है, चाहे स्टारबस्ट। सर आवाज नहीं आ रही है। सर क्या करूं? आई थिंक दोबारा या तो क्लास स्टार्ट करें। दोबारा स्टार्ट करो। मैं बंद कर रहा हूँ, फिर दोबारा स्टार्ट करते हैं। जी सर।